ସେ ପ୍ରଣାମ ଜଣାଉଛନ୍ତି, ବାକି ଅନ୍ୟ ପିଲାମାନଙ୍କ ସହିତ ବି ସେୟାର କରିଦିଅ ଯେମିତି ସେ ଜଲ୍ଦି ଲାଇଭ୍ ହେଇପାରିବେ ସମସ୍ତେ ଠିକ୍ ଠାକ୍ରେ। ଆମେ ଆଜି ଆମ ପାଠ ପୁଣି ପଢ଼ିପାରିବା, ତ ପିଲାମାନେ ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି ୟୁ ଆର୍ ରିକ୍ୱେଷ୍ଟେଡ୍ ଯେ ସମସ୍ତେ। ହଁ ଆସିଗଲା, ପାଞ୍ଚ ଜଣ ଲାଇଭ୍ ଅଛନ୍ତି ଆମେ। ବିଜୟଲକ୍ଷ୍ମୀ ଦାସ ସାର୍ ପ୍ରଣାମ, ସୁଭାଷ ପଣ୍ଡା ସାର୍ ପ୍ରଣାମ, ବାକି ପିଲାମାନଙ୍କ ସହିତ ବି ତୁମେ ସେୟାର କରିଦିଅ ଯେମିତି ସେମାନେ ଆମକୁ ଜଏନ୍ କରିପାରିବେ ଠିକ୍ ଟାଇମ୍ରେ। ଅପେକ୍ଷା କର, ନହେଲେ ମୁଁ ସେମାନଙ୍କ ସହିତ ସେୟାର କରିଦିଏ ଟିକେ, ଆଜିର ଲିଙ୍କକୁ ମୁଁ ସେୟାର କରିଦିଏ ବାକି ପିଲାମାନଙ୍କ ସହିତ ହ୍ୱାଟ୍ସଆପ୍ରେ। କେବେ ଶେଷ ୱାନ୍ ପିଲାମାନଙ୍କ ସହିତ ମୁଁ ଜଲ୍ଦି ଜଏନ୍ ଗାଏଜ୍ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଲେଖିଦିଏ। ଆମେ ଲାଇଭ୍ ପଢ଼ିବା ଆଜି, କାଲି ବି ତ ପଢ଼ିଥିଲେ ବହୁତ ଇଫେକ୍ଟିଭଲି, ସେମିତି ଆଜି ବି ପଢ଼ିବା। ଏଇଟ୍ ୱାଚିଂ ଅଛନ୍ତି, ମୁଁ ଟେଲିଗ୍ରାମ୍ରେ ବି ଆଉ ଥରେ ଟିକେ ସେୟାର କରିଦିଏ ଯେ ଆସିଯାଅ ବୋଲି ସମସ୍ତେ, ଆସିଯାଅ ଲେଖିଦିଏ, ଆସିଯାଅ। ୱେଟ୍ ଗାଇସ୍, ଟିକେ ଖାଲି ଅପେକ୍ଷା କର, ମୁଁ ସବୁ କାମ ସବୁଆଡ଼େ ସେୟାର କରିଦିଏ। ଲାଇଭ୍ କ୍ଲାସ୍ ପାଇଁ ଜଏନ୍ ଏସ୍ଆପ୍ ଲେଖିଦିଏ। ଚାଲ ଏବେ ରେଡ଼ି, ସମସ୍ତଙ୍କ ସହିତ ଆମେ ମୁଁ ସେୟାର କରିଦେଇଛି, ଆମେ ଏବେ ଇଫେକ୍ଟିଭଲି ଆମ ପାଠ ଠିକ୍ ଠାକ୍ରେ ପଢ଼ିପାରିବା। 11 ୱାଚିଂ ଅଛନ୍ତି ଆମର, 8 ୱାଚିଂ ହେଇଗଲେଣି, ଛାଡ଼ କ'ଣ କରିପାରିବ। ସାର୍ ପ୍ରଣାମ, ସତ୍ୟ ଆଣ୍ଡ ପ୍ରଭାସ କ୍ରିଏସନ୍ ପ୍ରଣାମ ସାର୍, ମମତା ପାତ୍ର ସାର୍ ନମସ୍କାର, ଅମିତ ଶତପଥୀ ରାମ ରାମ ସାର୍, ହଁ ରାମ ରାମ, ଏଇଟା ନୂଆ କଥା ଶୁଣିଲି ଏତେ ଦିନ ପରେ, ରାମ ରାମ ନୂଆ କଥା ନୁହେଁ, ବାସ୍ ଏମିତି ଶୁଣିବାକୁ ଭଲ ଲାଗେ। ଚାଲ ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି ଅନ୍ୟ ପିଲାମାନଙ୍କର ତୁମର ସାଙ୍ଗସାଥିମାନଙ୍କୁ ମେସେଜ କରିକି ଡାକି ଆଣ, ଆମର କ୍ଲାସ୍ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଇଗଲାଣି, ଆମେ ପଢ଼ିବା ଆଜିର ପାଠ, କାଲି ଆମେ ଯେଉଁଠୁ ଛାଡ଼ିଥିଲେ। ସତ୍ୟ ଭାଇ ପ୍ରଣାମ, ଟ୍ରାଭେଲର ବାବା କହୁଛନ୍ତି, ସମସ୍ତଙ୍କୁ ମୋର ହାଏ ହ୍ୟାଲୋ ନମସ୍ତେ ନମସ୍କାର, ଯିଏ ଯାହା ଚାହିଁବ ସିଏ ସେଇ ଅନୁସାରେ ରିସିଭ୍ କରିପାରେ। ତ ଆଶା କରୁଛି ସମସ୍ତେ ବହୁତ ଭଲରେ ଥିବେ, କାଲି ଅପେକ୍ଷା ପିଲା ଆଜି ଆହୁରି ବି କମ୍ ଅଛନ୍ତି, କ'ଣ ପାଇଁ ମୋତେ ଜଣା ନାହିଁ। ତ ସେଥିପାଇଁ ମୁଁ ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି କହୁଛି ଯେ ତମେ ତମର ସାଙ୍ଗମାନଙ୍କ ସହିତ ସେୟାର କର, ଆଉ ତାଙ୍କୁ ସବୁବେଳେ ଜଣାଇବାକୁ ଚେଷ୍ଟା କର ଯେ ଆମେ ଏଇ ଟାଇମ୍ରେ ହିଁ ଲାଇଭ୍ ରହୁଛନ୍ତି, ସେମାନେ ଠିକ୍ ଠାକ୍ ଟାଇମ୍ରେ ଆସିକି ଆମକୁ ଜଏନ୍ କରନ୍ତୁ, ଯେମିତି ଆମେ ଇଫେକ୍ଟିଭଲି ପ୍ରତ୍ୟେକ ଦିନର କ୍ଲାସ୍କୁ କରିପାରିବା, ଠିକ୍ ଅଛି। ତ ଚାଲ ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି ଆରମ୍ଭ କରିଦେବା ଆଜିର ଆମର ଏଇ କ୍ଲାସ୍। ଆମେ କ'ଣ ପଢ଼ୁଥିଲେ ନା, ଆମେ ପଢ଼ୁଥିଲେ ଯେ ଲିଭିଂ ୱାର୍ଲ୍ଡ ବିଷୟରେ କଥା ପଢ଼ୁଥିଲେ, ଲିଭିଂ ୱାର୍ଲ୍ଡର ବହୁତ ସାରା କଥା ଆମେ ଜାଣିଥିଲେ, ବହୁତ ସାରା ପାଠ ଆମେ ପଢ଼ିଥିଲେ। ପ୍ରିଭିୟସ୍ ଭିଡ଼ିଓରେ ଆମେ ଫାଇଭ୍ କିଙ୍ଗଡମ୍ ସିଷ୍ଟମ୍ ଅଫ୍ କ୍ଲାସିଫିକେସନ୍ ଦେଖୁଥିଲେ, ଆଉ ଆଜିର ଭିଡ଼ିଓରେ ଆମେ କ'ଣ ଦେଖିବା, ବାଇନୋମିଆଲ୍ ନୋମେନ୍କ୍ଲେଚର୍, ମାନେ କେମିତି। ନମସ୍କାର ସାର୍, ଗାୟତ୍ରୀ କହୁଛନ୍ତି, ହଁ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ନମସ୍କାର। ବିଜୟଲକ୍ଷ୍ମୀ ଦାସ ଗୁଡ୍ ମର୍ଣ୍ଣିଂ ସାର୍, ହଁ ଠିକ୍ ଅଛି, ତମେ ବି ଏଠିକି ପଳେଇ ଆସ, ହଁ ଠିକ୍ ଅଛି। ଦ ଲିଭିଂ ୱାର୍ଲ୍ଡ, ଆଜି ଆମେ ବାଇନୋମିଆଲ୍ ନୋମେନ୍କ୍ଲେଚର୍ ବିଷୟରେ ପଢ଼ିବା। ନୋମେନ୍କ୍ଲେଚର୍ ମିନ୍ସ କେମିତି ଜୀବମାନଙ୍କୁ ଆମେ କ'ଣ କରିବା, ନାଁ ଦେବା, କାହିଁକି ନାଁ ଦେବାର କ'ଣ ଆବଶ୍ୟକତା ପଡ଼ିଲା କାହିଁକି, ସେ ବିଷୟରେ ସବୁ ଆମେ ଆଲୋଚନା କରିବା। ତ ବାକି ଯେତେ ସାରା ପିଲା ଅଛନ୍ତି, ଯଦି ସେମାନଙ୍କର କେହି ସାଙ୍ଗସାଥି ଅଛନ୍ତି ଯିଏ ଜଏନ୍ କରିପାରୁନାହାନ୍ତି, ସେମାନଙ୍କୁ ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି କହିଦିଅ ଆମକୁ ଜଏନ୍ କରିବା ପାଇଁ। ପ୍ରତ୍ୟେକ ଦିନ 8:15ରେ ଆମେ କ୍ଲାସ୍ ନେଇ ଆସୁଛନ୍ତି, କାଲିଠୁ ଆମର ଏଇ କାମ ଆମେ ଆରମ୍ଭ କରୁଛନ୍ତି। ସାର୍ ପ୍ରଣାମ, ମୁଁ ମନୀଷା, ହଉ ଠିକ୍ ଅଛି, ତେବେ ଜାଣିଲି ତମେ ମନୀଷା ବୋଲି। ଚାଲ ଆମେ ଏବେ ଆମର ପାଠ ପଢ଼ିବା ଆରମ୍ଭ କରିବା, କ'ଣ ଆଜି ପଢ଼ିବା, ଇଏ ତ ଥିଲା ଆମର ଇଣ୍ଟ୍ରୋଡକ୍ସନ୍। ଜୁଲୋଜୁଇ ସତ୍ୟ ସାର୍ ପ୍ଲସ୍ ଟୁ ସାଇନ୍ସ, ଆମେ 12th-11th କୋର୍ସ ପଢ଼ୁଥିଲେ, ଆଉ ଆମେ ଲିଭିଂ ୱାର୍ଲ୍ଡ ବିଷୟରେ ପଢ଼ୁଥିଲେ, ଆଜି ଏହା ହେଉଛି ଆମର 7th ଲେକ୍ଚର। ତ କ'ଣ ପଢ଼ୁଥିଲେ ଆମେ ଲିଭିଂ ୱାର୍ଲ୍ଡ, ଆଶା କରୁଛି ତୁମମାନଙ୍କ ପାଇଁ ଯେଉଁ ଫଟୋଟା ମୁଁ ଆଣିଛି ସେଇଟା ନିହାତି ତୁମମାନଙ୍କୁ ବହୁତ ଭଲ ଲାଗୁଥିବ। କାଲି ତ ଯାହା ହଉ ପିଲା 10-11 ଜଣ ଥିଲେ, ଆଜି ଟୋଟାଲି 6 ଜଣ ଆମ ପାଖରେ ଲାଇଭ୍ ଅଛନ୍ତି, ମୁଁ ବୁଝିପାରୁନାହିଁ ଆକ୍ଚୁଆଲି କ'ଣ ହେଉଛି। ତ ଠିକ୍ ଅଛି, କ'ଣ ଆଉ କରାଯାଇପାରେ, ଯେଉଁ ଯେଉଁମାନଙ୍କର ପଢ଼ିବାର ଇଚ୍ଛା ଅଛି ସେମାନେ ଆମକୁ ଜଏନ୍ କରିପାରନ୍ତି, ଆଉ ଯେଉଁମାନଙ୍କର ନାହିଁ, ଯେଉଁମାନେ ଅନ୍ୟ କାମରେ ବ୍ୟସ୍ତ ଅଛନ୍ତି, ଦେଖ ଗ୍ରୁପ୍ସରେ ତ ପାଖାପାଖି 22 ପିଲା ଅଛନ୍ତି, କିନ୍ତୁ ସେମାନେ ପ୍ରତ୍ୟେକ ଦିନ ଭୁଲି ଯାଉଛନ୍ତି। ମାଇସେଲ୍ଫ ସୂର୍ଯ୍ୟା ସତ୍ୟ କହୁଛନ୍ତି, ହଁ ତ ପ୍ରତ୍ୟେକ ଦିନ ଯେଉଁଦିନ ପ୍ରତ୍ୟେକ ଦିନ ପିଲାମାନେ ଭୁଲି ଯାଉଛନ୍ତି ଯେ ପ୍ରତ୍ୟେକ ଦିନ ଆମେ ଏଇ ଟାଇମ୍ରେ ଲାଇଭ୍ ଆସୁଛନ୍ତି ବୋଲି, ସେମାନଙ୍କୁ ମୁଁ ଆଉ କିଛି କରିପାରିବିନି, ଯାହାର ଇଚ୍ଛା ସେମାନେ କ୍ଲାସ୍ ଦେଖିପାରନ୍ତି ନହେଲେ ନାହିଁ। ଚାଲ ଆମେ ଆଜି କ'ଣ ପଢ଼ିବା, ଆଜିର ଆମର ଏଇ ପାଠରେ ଆମେ ପଢ଼ିବା ନୋମେନ୍କ୍ଲେଚର୍ ବିଷୟରେ ପଢ଼ିବା, ବା ନାମକରଣ ବିଷୟରେ ପଢ଼ିବା। ସମସ୍ତେ ଛୁଆ ଯେତେବେଳେ ଜନ୍ମ ହୁଏ ତ କ'ଣ କରାଯାଏ, ତାଙ୍କର ନାଁ ହିଁ ଦିଆଯାଏ ନା, ସବୁଠୁ ବଡ଼ କଥା ହେଲା ନା, ନହେଲେ ଆମେ ଜାଣିବା କେମିତି କାହାକୁ କ'ଣ ଡାକିବା। ତ ଯେମିତି ମୋର ବି ଗୋଟେ ନାଁ ଅଛି ସତ୍ୟ ବୋଲି, ତ ସେଥିପାଇଁ ତମେ ଡାକ ସତ୍ୟ ନୁହେଁ ସତ୍ୟ, ତ ତମେ ମାନେ ଜାଣିପାର ହଁ ସତ୍ୟ ସାର ବୋଲି। ସେଥିପାଇଁ ଦୁନିଆରେ ଏତେ ସାରା ଲୋକ ଅଛନ୍ତି, ଯଦି ନାଁ ନ ଦେବା ତାଙ୍କୁ ଆମେ ଚିହ୍ନିବା କେମିତି। ତ ଠିକ୍ ସେମିତି ଜୀବମାନଙ୍କୁ ତ ନିହାତି ଆମକୁ ନାଁ ଦେବାକୁ ପଡ଼ିବ, କିନ୍ତୁ ଏଠି ଯେଉଁ ନାଁ ଦେବା ଆମେ ଏମିତି ହଗରା ମୁତୁରା ନାଥୁଆ ଏମିତି ଆମେ ଦେଇପାରିବା ନାହିଁ, କାରଣ ଏଇଟା ଇଣ୍ଟରନ୍ୟାସନାଲି ସେ ଜୀବଗୁଡ଼ା ବହୁତ ସାରା ଦେଶରେ ଆମକୁ ମିଳନ୍ତି।
तो से कंबाइंडली पढ़ाक सब जगह आम जामी इफेक्टिवली पढ़ी पार्बा से आमको कौन करार सैंटिफिकाली ना देवा पड़ूगा तो से सैंटिफिकाली ना देवा आम कौन बोली कहते नोमेनक्लेचर से द भेरी फास्ट डेफिनेशन तुम देखिपार नेमिंग अफ लिविंग ऑर्गेनिज्म सैंटिफिकाली इज कल्ड एज नोमेनक्लेचर और बायोलोजिकाल नोमेनक्लेचर बायोलोजिकाल नोमेनक्लेचर कहीं कहते ना जेहेतु ये लिविंग ऑर्गेनिज्म्स मानक आम कौन करते ना दूसरे से आम कौन कहते बायोलोजिकाल नोमेनक्लेचर बोली कहते तो आशा कर समस्त बुझीप सार का सेकेंड इयर पिला छुआ मैंने पिला छुआ मैंने थे से अधिका है हाँ मैं भी एमपारे तो बहुत सारा पिला छाड़ से कथा जो मैंने अच्छा से मैंने ठीक ठाक रे सर आज टिके बेसी टाइम क्लास करिवे बेसी टाइम अरे एतिक टाइम जेतिक टाइम अच्छी सेतिक टाइम आगे देखा चेष्टा कर बेसी टाइम मु आनी भी कोठु ठीक अच्छे चल आगे चल आराम से पाठ बुझा चेष्टा कर मुझे कहली कहीं प्रत्येक जीव को चिन्हवा आमको कौन दरकार पड़े सर आज लगुच्च समस्ते फास्ट इयर छुआ अच्छा हाँ ठीक अच्छे छाड़ जहाँ अच्छी से आम खुशी रहा दरकार भगवान जितकी भी देखते से आम खुशी रहा दरकार अरे यार तुम मैं गोटे मोटेसनाल कोड आनी भूलीगली सायद मोटेसनल कथ कौ कौ मोटेसनाल कोड मुझे भूली जाइए रुह पाठ तो पढ़े मोटेसनाल कोड भूल जाइए अच्छा आज तो मोटेसनाल कोड तुम मानक आनी ना नेक्स्ट क्लास सायद मुझे भावुची तुम मानक मुझ कौन करी ना गोटे मोटेसनाल कोड नहीं आसवि आम से विषय में पढ़ाक आम आरंभ करवा ठीक अच्छे पढ़ी पार इफेक्टिवली गोटे पढ़ा से व्यस्त हुए चलो आज पाठ पढ़ी दि मुझ तुमको मोटेसनाल कोड का तुमको कहीदेवी आज मोटेसनाल कोड मो स्लाइड रू मिस से तुमको कहीपारि ना कि चलो आम कौन पढ़ुले ना नोमेनक्लेचर कथ देखते आम नोमेनक्लेचर कौन पचारे जीव मानक ना देवाक आमको पढ़ू कहीं तो सब बड़ कथ है कौन कहे प्रत्येक जीव विषय गोटे इफेक्टिवली पढ़ापी आम गोटे ना दबार आम कौन पढ़ुले ना जे ए जीवर ना मान दबापी आम को गोटे साइंटिफिकल अप्रोच किसी दरकार साइंटिफिकली आम कि पचर साइंस दरकार ना आम आम मन इच्छा ना देदेले से समस्त जापर ना आडप्ट करेंगे ना सो द भेरी फास्ट डेफिनेशन कौन थी नेमिंग अफ लिविंग ऑर्गेनिज्म साइंटिफिकली इज कल्ड एज नोमेनक्लेचर और बायोलोजिकल नोमेनक्लेचर एथेरे तो बुझे तुम कि भी असुविधा नथिबा मुझे भावुची तो अमित शतपथी कहते जी सर हाँ ठीक अच्छे प्रज्ञा परिमिता बेहरा ओके सर एमती कहते तो चलो ह्वाट इज निडेड कहीं ह्वाई इट इज निडेड कहीं दरकार पड़ा जहाँ विषय में तुमको अल्प बहुत कथ कही सारे मोस्ट वेल नोन ऑर्गेनिज्म्स आर नेम्ड विथ लोकल लैंग्वेज आम प्रत्येक जीव मानक कौन करते गोटे गोटे लोकल लैंग्वेज देते तो लोकल लैंग्वेज देलापर आम असुविधा कौन हम जो बहुत सारा जीव सेम जीव होते कि बहुत सारा लैंग्वेज आस पाने तुम जाणी आश्चर्य हम केवल भारत में आमर पाखापाखि 800 प्लस लांगुएजेस अच्छे तुम एमती भी जाणी थे ओडिशा रे भी आम ओडिया भाषा को केते प्रकार उपाय कहीपारे तो से आम आमे मैंने ए कथा भी ए प्रोब्लेम भी केबे केबे फेस कर तुम लोकल लांगुएज कहूबा गोटे फल हो गोटे पर ना बाहर जो तुम आउ टे एरिया एरिया चेंज कर आउ कौन जगह जावाक चेस्टा कर से जगह सेम पर ना सेम फल ना कि अलग होता है तुम ए प्रकार तुम मैंने छोट बड़ भाव में ए प्रकार असुविधा तो बेले बेले सम्मुखीन होते सारा जीव अच्छा समस्ते तो समस्त तो लोकल लांगुएज अच्छे किंतु गोटे साइंटिस्ट जी पाठ पढ़ुं से मैंने केतटा लांगुएज शिखिपर मत कह जमीक तुम्हें आम ओडिया बाघ को बाघ कौन कि आम हिंदी कथा देखा तो सेयर कहुए जदि आम इंग्लीश में देखा तो टाइगर कहुए जदि आम जापानीज लांगुएज देखा तो हाँ चुह एमती कहुए मजार कहीदेली जापानीज लांगुएज मतलब आसे नहीं ठीक अच्छे तो जदि आम कौन देखा ना एमती प्रत्येक जीवर बहुत सारा लोकल ना अच्छे जड़े साइंटिस्ट हो जड़े जी बायोलोजी पढ़ाक चेस्टा कर सीए आमको केतटा लांगुएज से शिखिपर जेनराली आम तो तीन टा शिखी से आराम से बुझीपार मन कर जड़े चाइनीज लोक आसे चाइनीज भाषा सी आमको बाघ विषय में पचारे आम कौन कले बाघर ना सी चाइनीज आमको कहे एक तो आम चाइनीज बुझीपरि कि बाघ को पचारे आम तुम गोड़े की पिटा कह प्रकार जीव आम देश में ही देखा जाती आम 14 वर्ष कई ए प्रकार जीव देखी ना तुम आस कौन कौ तो से बहुत प्रोब्लेम क्रिएट हुए ठीक अच्छे तो कारण प्रत्येक छोट बड़ सब जगह मिलूता जीव मान लोकल लांगुएज कौन होता है अलग अलग होता है से प्लेस टू प्लेस भेरी करे एंड क्रिएट ट्रबल ड्यूरी स्टडीज जो सेम जीव विषय पढ़ाक चेस्टा करती ये आम मानी कौन कै बहुत सारा असुविधा नहीं आसे नेक्स्ट मोस्ट ऑफ द माइक्रो ऑर्गेनिज्म डू नॉट हैव अ कॉमन नेम
जदि आमको पचरा जाऊँगी जे आमे को क्वेश्चन आंसर खोजुचं जे कहीं आम नोमेनक्लेचर व्यवस्था कराइले तार उत्तर खोजुचं फर्स्ट कथा हला जे बहुत सारा जीव थिले जो मानकर लोकल लैंग्वेज एत थिला जे समस्त को पढ़ा आम द्वारा संभव नथिला तापर किछि किछि माइक्रो ऑर्गेनिजम्स बा मोस्ट ऑफ द माइक्रो ऑर्गेनिजम्स एमिति थिले सेमानकर जो कॉमन नेम आमको जणा ही नथिला बा तांको किछि ओटे ना दे नथिले जिमिति कि तमे कोरोना वायरस एबे तो ना दिहै छी किंतु जतबेले जत्ते सारा वायरस अछि ताको ओडिया रे हम भूताणु बोली कहंती छणी कि ता भीतर एड्स वायरस आसी परु कोरोना वायरस आसी परु बा टोबाको मजाई वायरस आसी परु सब गडे हम भूताणु बोली कहंती जत्ते सारा बैक्टीरिया अछि ओडिया रे तांको हम जीवाणु बोली कहंती ठीक अछि तो सेमिति कोन हला ना बहुत सारा जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स नथिले सेमानकर किछि फिक्स ना नथिला तो से आम को कौन दबा पड़ा गोटे साइंटिफिक ना रवस्था करने को नेटवर्क इश्यूज गाइस ठीक ही होनी कौन करिया तुम ऊपर नेट दबो तो रागी जाइ छन ठीक ही होनी नेटवर्क इश्यूज ठीक ही होने हाँ एबे लागिले ठीक हैला बोली एबे लागिले पिला होने ठीक हैला बोली तुम उपरे नेट देवता रागी जाई छन मते लागो छ तो बहुत सारा पिला तो पढ़े लेनी हाँ सर नेट इश्यूज ओके सर सर नेट मु तुमको लिखी थी नेट प्रॉब्लम हाँ एबे नेट देवता ठीक है गले हमरो नेट ठीक ठाक चलिबो बोली मु आशा कर छी तो देख नेट रो प्रॉब्लम बेले बेले हमरो सेकंड ईयर पिला मानकर क्लास कले बेले भी एमिति हुए जे नेटवर्क हमरो इश्यूज बहुत हे जाय तो नेट देवता तुम उपरे बहुत खुशी ना मते एमिति लागुची तो बाकी पिला मानको ए सर आसिला एबे ठीक ठाक थिबो मते लागुची जल्दी जल्दी मते जणाओ सब ठीक ठाक अछि ना नै जल्दी कुह हमरो नेट सब ठीक ठाक अछि ना नै वेटिंग फॉर योर आंसर तुम आंसर पई मु वेट करछि जल्दी जल्दी मते जणाओ जे नेट हमरो सब किछि ठीक अछि कि नै ना किछि प्रॉब्लम होउछि जल्दी जणा ये सर एबे सब ठीक अच्छे तो आराम से पढ़ी पार्टी तेज चलो देखो आम कौन पढ़ते मुझे कौन कहती ना ये कथा कहती माइक्रो ऑर्गेनिजम्स बहुत सारा लोकल ना था और बहुत सारा माइक्रो ऑर्गेनिजम्स थिला जो मान विषय आम जाणि ही नथिले तापर कौन देला ना किछि माइक्रो ऑर्गेनिज किछि ऑर्गेनिजम्स को आम एमती ना दे दांती जोड़ा से डिजर्व करती जमीती कि मुझे कहती जे एमती किसी छुआ था जार ना राम दी थो से कौन सत्र कौन प्रभु श्री राम कार ना जे हगरा दि जाइ तो सब ओभीयसली से तो दिन रात चौबीस घंटा केवल टट्टी ही करेंगे एमती तो नुहे तो से एमती बहुत सारा जीव थी जमीक जेली फिश एम विषय में पढ़ा डेबिल फिश एमती थी एम पचे तो फिश जोड़ा जाए कि प्रकृत में फिश ही ना ठीक अच्छे से आम जो कमन नेम दि जाऊला सीए पाठ पढ़ला बेले आम मान बहुत सारा प्रोब्लेम आम मान नुहे साइंटिस्ट मान बहुत सारा प्रोब्लेम क्रिएट करूला तो साइंटिस्ट मैंने दिने बसिले गोटे बैठक बसइले पूरा गोटे मीट कले कह ना एमती कम चलो ना आम फिक्स किसी रूल्स बाहर करवा जहाँ अनुसार जीव मान ना देवाक पड़ा देलापर जो मैंने एटलिस्ट बायोलोजी पढ़ी थे से ना जापर आम को पढ़वे हेल्प करेंगे बतई पारे हाँ कौ प्रकार जीव सी किए सीए से विषय में समस्ते आम को कहीपर ठीक अच्छे तो यहाँ है जो कर साउंड कटिले कारण नेटवर्क बहुत सारा प्रॉब्लम्स हो मुझ जान ना कौन सेकेंड इयर पिला मानकर तो क्लास करूँ से क्लास गुड़ा तो ठीक ठाक चली तुम मान क्लास कौन ये प्रोब्लेम हो जापार ना सर भयस क्लीअर आसुनि हाँ मुझे जापार नेटवर्क रो इश्यूज अच्छी तो से भयस साउंडटा ठीक ठाक आसुन मझे मझे आमर भी सेमती हुए जितेबाला आम सेकेंड इयर पिला मानकर क्लास करू से क्लास रे भी बेले बेले आमर एभलिया प्रॉब्लम आसे जे साउंड कटि जाए कारण नेट देवता आम मानक बहुत खुशी नहांती तुम मानक तो लगुच से बिल्कुल भी आज खुशी नहांती से नेट बहुत स्लो चलुच ठीक अच्छे पिला एथिरे मो हाथ में किसी ना मुझे करें लगुच नेट ठीक ठाक थी एवं सब ठीक ठाक तुमको सब थी तो ये नोमेन क्लेचर विषय में कहती आम नोमेन क्लेचर विषय में आम या पढ़ुले नोमेन क्लेचर जो थी जीव मान गोटे करेक्टली नेम करने आम कौन करते गोटे साइंटिफिक नेम पढ़ापी आम ए व्यवस्था करते तो से कौन कौन रिजन था कहीं विषय तो मुझे डिटेल्स कहली तुम्हें एक पढ़ा चेस्ट करदी किसी प्रोब्लेम्स है तुम मतलब जनईपर तापर गोटे नेक्स्ट कथ आसला बाई
ବାଇନୋମିଆଲ ନୋମେନକ୍ଲେଚର, ଯେଉଁଟାକୁ ତମେ ସ୍କୁଲରେ କ'ଣ ପଢ଼ିଥିବ, ଦ୍ୱିପଦୀ ନାମକରଣ ବୋଲି ପଢ଼ିଥିବ। ବାଇନୋମିଆଲ ନୋମେନ, ବାଇ ମିନ୍ସ ଦୁଇ, ନୋମିଆଲ ମିନ୍ସ ଦୁଇଟା ୱାର୍ଡ ଥିବା, ଆଉ ନୋମେନକ୍ଲେଚର ମିନ୍ସ ହଉଛି ନାଁ ଦବା। ଯେମିତି ତମମାନଙ୍କ ନାଁରେ ବି ଦୁଇଟା ୱାର୍ଡ ଅଛି, ଏଟଲିଷ୍ଟ ତ ଦୁଇଟା ୱାର୍ଡ ଅଛି ନା। କିଏ ଯଦି ମଝିରେ କୁମାରୀ, ପୂର୍ବରୁ କୁମାର, ଏମିତି ସବୁ ଲଗାଉଥିବେ, ତାହେଲେ ସେ ବିଷୟରେ ମୁଁ କହିପାରିବିନି। ନହେଲେ ଆମର ବି ଦୁଇଟା ନାଁ ଅଛି, ଫାର୍ଷ୍ଟ ୱାର୍ଡଟା ଆମ ନାଁ ରିପ୍ରେଜେଣ୍ଟ କରେ, ଆଉ ସେକେଣ୍ଡ ଆମ ଟାଇଟଲ ବା ସର୍ନେମ୍କୁ ରିପ୍ରେଜେଣ୍ଟ କରେ, ଠିକ ଅଛି। କ'ଣ ଥିଲା ବାଇନୋମିଆଲ ନୋମେନକ୍ଲେଚର, ଆମେ କ'ଣ ଦେଖିବା, ନେମିଙ୍ଗ ଅଫ୍ ଅର୍ଗାନିଜିମ ସାଇଣ୍ଟିଫିକାଲି। ନୋମେନକ୍ଲେଚରକୁ ତ ଆମେ କ'ଣ କହୁଥିଲେ, ନେମିଙ୍ଗ ଅଫ୍ ଅର୍ଗାନିଜିମ ସାଇଣ୍ଟିଫିକାଲି କହୁଥିଲେ, ୱିଥ୍ ଟୁ ୱାର୍ଡସ୍, ଦୁଇଟା ୱାର୍ଡ ଦ୍ୱାରା। ମାନେ ଆମେ ଏମିତି ଗୋଟେ ନାଁ ଦେବା ଯେତେବେଳେ ଜୀବରେ ଦୁଇଟା ୱାର୍ଡ ଥିବ, ମାନେ ସେ ନାଁରେ ଦୁଇଟା ୱାର୍ଡ ଥିବ, ଇଟ୍ସ କଲ୍ଡ ଏଜ୍ ବାଇନୋମିଆଲ ନୋମେନକ୍ଲେଚର। ବାଇ ମିନ୍ସ ଦୁଇ, ନୋମିଆଲ ମିନ୍ସ ୱାର୍ଡ, ଆଉ ନୋମେନକ୍ଲେଚର ମିନ୍ସ ନାମ ଦେବା। ତ ଜୀବକୁ ଦୁଇଟା ନାମ ଦେଇକି, ସାର୍ ଆପଣ ଆମ ଉପରେ ଖୁସି ନାହାନ୍ତି, ସୁଭାଷ ପଣ୍ଡା କହୁଛନ୍ତି, ଆରେ ମୋ ହାତରେ କିଛି ନାହିଁ ଭାଇ, ମୁଁ ତ ଭରପୁର ପ୍ରୟାସ କରୁଛି ତମମାନଙ୍କୁ ପଢ଼େଇବା ପାଇଁ, ପଢ଼େଇବା ପାଇଁ ମୁଁ ବସିଛି ମଧ୍ୟ, ଖୁସି ନ ହେବି କେମିତି, ତ ପଢ଼େଇବା ପାଇଁ ବସିଛି, ମୋ ମୁହଁରେ ଦେଖିକି ଲାଗୁଛି ମୁଁ କାନ୍ଦିଲା ଭଳିଆ। କିନ୍ତୁ କଥା ହେଉଛି କ'ଣ, ଏଇ ଯେଉଁ ନେଟ୍ ଦେବତା ଅଛନ୍ତି, ସିଏ ସାୟଦ ବିରକ୍ତ ହେଇଯିବେ, ଆଣି ସେ କହେ ସେତେବେଳେ ମୋତେ ତମେ ଘରେ ଆଣିକି ବାନ୍ଧି ପକେଇଛ, ସେଥିପାଇଁ ସେ ମଝିରେ ମଝିରେ ତାଙ୍କର କଥା ଯେତେବେଳେ ତାଙ୍କ ଘର କଥା ମନେ ପଡ଼ୁଛି, ସେ ପଳେଇ ଯାଉଛନ୍ତି ଆଉ ଚାଲୁନାହିଁ, ଠିକ ଅଛି। ଏମିତି ଆମେ ଭାବିପାରିବା। ତ ଦେଖ ବାଇନୋମିଆଲ ନୋମେନକ୍ଲେଚର କଥା କହୁଥିଲି, ବାଇନୋମିଆଲ ନୋମେନକ୍ଲେଚରରେ ଆମେ ଯଦି ଦେଖିବା ଜୀବମାନଙ୍କୁ, ଆମେ ସାଇଣ୍ଟିଫିକାଲି ନେମିଂ କରିଛନ୍ତି କେମିତି, ନା ତାଙ୍କର ବି ଦୁଇଟା ନାଁ ଦେଇଛନ୍ତି, ଦୁଇଟା ନାଁ ନୁହେଁ, ଗୋଟିଏ ନାଁ ଯେଉଁଥିରେ ଦୁଇଟା ୱାର୍ଡ ଥିବ, ସେଥିପାଇଁ ତାକୁ ଆମେ କ'ଣ କହୁଛନ୍ତି, ବାଇନୋମିଆଲ ନୋମେନକ୍ଲେଚର କହୁଛନ୍ତି। ଆଉ ଏ ବ୍ୟବସ୍ଥା ପ୍ରଥମେ କିଏ ଆରମ୍ଭ କରିଥିଲେ, କ୍ୟାରୋଲସ୍ ନିନିୟସ, ହଁ ସେଇ କ୍ୟାରୋଲସ୍ ନିନିୟସ, ଯାହାଙ୍କୁ ଆମେ କ'ଣ ବୋଲି କହୁଥିଲେ, ଫାଦର ଅଫ୍ ଟାକ୍ସୋନମି ବୋଲି କହୁଥିଲେ। ନେକ୍ସଟ ହି ନେମ୍ଡ ଏବାଉଟ 500 ସ୍ପେସିସ୍, ପାଖାପାଖି 500 ସ୍ପେସିସ୍ ବିଷୟରେ ସେ ନାଁ, ବା 500 ଜୀବମାନଙ୍କ ବିଷୟରେ, 500 ପ୍ରକାରର ଜୀବମାନଙ୍କ ବିଷୟରେ ସେ ନାଁ ଦେଇଥିଲେ, ଆଉ ତାଙ୍କର ଗୋଟେ ବହି ଥିଲା, ସେ ବହିରେ ସେ ସବୁ ଜୀବଙ୍କ ନାଁ ଲେଖିଥିଲେ। ସେ ଜୀବ, ସେ ବହିର ନାଁ କ'ଣ ଥିଲା, ସିଷ୍ଟ ବା ନେଚୁରେ। ଆଶା କରୁଛି ସମସ୍ତେ ସ୍କୁଲରେ କଥାଟା ଅଳ୍ପ ବହୁତ ମାତ୍ରାରେ ପଢ଼ିଥିବ, ଠିକ ଅଛି। ତ ସେଥିପାଇଁ ଆମେ କ'ଣ ଦେଖିଲେ ନା, ଫାର୍ଷ୍ଟ ଜୀବମାନଙ୍କର ଗୋଟେ ନାଁ ଦେବା ଆମକୁ ଜରୁରୀ ଥିଲା, ସେ ନାଁ ଦେବାକୁ ଆମେ ନୋମେନକ୍ଲେଚର କହୁଥିଲେ, ବହୁତ ଉପାୟରେ ଆମେ ନାଁ ଦେବାକୁ ଚେଷ୍ଟା କଲେ। ଫାଇନାଲି କ'ଣ ହେଲା ନା, ଯେଉଁ ଆମର କିଏ ଥିଲେ, କ୍ୟାରୋଲସ୍ ଲିନିୟସ୍ ଥିଲେ, ସେ ଗୋଟେ ଉପାୟ ନେଇକି ଆସିଲେ, କହିଲେ ଆମେ ଜୀବମାନଙ୍କ ଯେଉଁ ନାଁ ଦେବା ସେଥିରେ ଦୁଇଟା ୱାର୍ଡ ଥିବା ଦରକାର, ଆଉ ତାଙ୍କର ଏ ବ୍ୟବସ୍ଥାକୁ ଆମେ କ'ଣ ବୋଲି କହିଲେ, ବା ତାଙ୍କର ଏ ସିଷ୍ଟମ୍କୁ ଆମେ କ'ଣ ବୋଲି କହିଲେ, ବାଇନୋମିଆଲ ନୋମେନକ୍ଲେଚର କହିଲେ। ସେ ପ୍ରଥମ ଥର ପାଇଁ ତାଙ୍କର ଗୋଟେ ବୁକ୍ ଲେଖିଥିଲେ, ଯେଉଁଟା ଥିଲା ସିଷ୍ଟମ୍ ଅଫ୍ ନେଚୁରେ, ଆଉ ସେ ବୁକ୍ରେ ସେ ପାଖାପାଖି 450-500 ସ୍ପେସିସ୍, ମାନେ ବୋଥ୍ ପ୍ଲାଣ୍ଟସ୍ ଆଉ ଏନିମଲ୍ସ ମାନଙ୍କର ନାଁ ଲେଖିବାକୁ ସେ ଆରମ୍ଭ କରିଥିଲେ। ତାପରେ ବର୍ତ୍ତମାନ କଥା ହେଲା, ମୁଁ କାଲି ବି ତମକୁ କହିଥିଲି ବା ଏ କଥାଟା ଆଗରୁ ବି କହିଥିଲି, ଯେ ଏମିତି ତ ନୁହେଁ ଯେ କିଏ ରହିଲେ, କ୍ୟାରୋଲସ୍ ଲିନିୟସ୍ ସିଏ ଅମରବର ପାଇଥିଲେ, ସବୁଦିନ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ବଞ୍ଚିକି ରହିବେ, ଯେତେ ସାରା ଜୀବ ବାହାରିବେ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ସିଏ ନାଁ ଦେବେ, ସେମିତି ତ କଥା ନୁହେଁ। ତ ନିହାତି କ'ଣ କରିବାକୁ ପଡ଼ିଥିବ, ତାଙ୍କୁ ପ୍ରଥମେ କିଛି ରୁଲ୍ସ ଆଉ ରେଗୁଲେସନ୍ସ କ'ଣ କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ, ଡିଫାଇନ୍ କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ। ଯେଉଁ ରୁଲ୍ସ ଆଉ ରେଗୁଲେସନ୍ ଅନୁସାରେ ଜୀବମାନଙ୍କୁ କ'ଣ କରିବାକୁ ପଡ଼ିଥାଏ, ନାଁ ଦେବାକୁ ପଡ଼ିଥାଏ। ସେଥିପାଇଁ ଆମକୁ ଗୋଟେ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ପଚାରିଛି, ସିଏ ଇଜ୍ ଦେୟାର ଏନି ରୁଲ୍ସ ଅର୍ ଫର୍ ନେମିଙ୍ଗ ଅଫ୍ ଅର୍ଗାନିଜିମ୍ସ, ଆଉ ତାର ଏନ୍ସର ହେଉଛି ୟେସ୍, ଏମିତି କିଛି ରୁଲ୍ସ ଅଛି ଯାହାକୁ ଆମେ ଯେତେବେଳେ ବି ନାଁ ଦେବା ଆମକୁ ସେ ରୁଲ୍ସ ଗୁଡ଼ା ସବୁବେଳେ କ'ଣ କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ, ଫଲୋ କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ। ତେବେ ଚାଲ ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି ଦେଖିଦେବା ସେ ରୁଲ୍ସ ଗୁଡ଼ା କ'ଣ, ଆଉ ବୁଝିବାକୁ ଚେଷ୍ଟା କରିବା। ଆଉ ପିଲାମାନେ ଏ ରୁଲ୍ସ ଗୁଡ଼ା ତମେ ଆଗରୁ ବି ପଢ଼ିଛ, ସ୍କୁଲରେ ବି ପଢ଼ିଥିବ, ତାକୁ ଭଲସେ ମନ ଦେଇକି ଟିକେ କ୍ଲାରିଫାଏ ମୁଁ ତମକୁ କରିଦେବି, ତମେ ଭଲସେ ମନ ଦେଇକି ତାକୁ ପଢ଼ିବାକୁ ଚେଷ୍ଟା କର, ଆଉ ପ୍ରତ୍ୟେକ କଥାକୁ ବୁଝିବାକୁ ଚେଷ୍ଟା କର। ତଳକୁ ଆମେ କ'ଣ ଦେଇ ଲେଖିଛନ୍ତି, ରୁଲ୍ସ ଅଫ୍ ବାଇନୋମିଆଲ ନୋମେନକ୍ଲେଚର, ବାଇନୋମିଆଲ ନୋମେନକ୍ଲେଚରରେ ରୁଲ୍ସ କ'ଣ କ'ଣ ଅଛି ସେ ବିଷୟରେ ଆମେ ପଢ଼ିବାକୁ ଚେଷ୍ଟା କରୁଛନ୍ତି। ଦ ସାଇଣ୍ଟିଫିକ ନେମ୍ ମଷ୍ଟ ହେଭ୍ ଟୁ ୱାର୍ଡସ, ଫାର୍ଷ୍ଟ କଥା ଆସିଲା, ଆମେ ତ ଏ କଥାଟା କହୁଥିଲେ ନା, ବାଇନୋମିଆଲ ମିନ୍ସ କ'ଣ ଥିଲା, ଯେ ତା ଭିତରେ ଦୁଇଟା ୱାର୍ଡ ଥିବ। ଆରେ ୟାର କ'ଣ ହେଇଗଲା, ଟିକେ ରହିଯା, ମୋ ପେନ୍ କାହିଁ ଚାଲୁନି। ଯେ ଆମେ କ'ଣ ଦେଖିଲେ, ଯେଉଁ ବାଇନୋମିଆଲ ନୋମେନକ୍ଲେଚର କହୁଛନ୍ତି ତା ଭିତରେ ଦୁଇଟା ୱାର୍ଡ ଥିବ, କ'ଣ କ'ଣ, ଦ ସାଇଣ୍ଟିଫିକ ନେମ୍ ମଷ୍ଟ ହାଭ୍ ଟୁ ୱାର୍ଡସ, ଦ ଫାର୍ଷ୍ଟ ୱାର୍ଡ ରିପ୍ରେଜେଣ୍ଟ ଜିନସ୍ ନେମ୍, ପ୍ରଥମ ୱାର୍ଡଟାକୁ ଆମେ କ'ଣ କହିବା, ଜିନସ୍ର ବା ଜିନ୍ର ବା ଜିନ୍କୁ ସରି ଜିନ୍ ଜିନସ୍କୁ ରିପ୍ରେଜେଣ୍ଟ କରୁଛି ବୋଲି କହିବା, ବା ପ୍ରଜାତିକୁ ରିପ୍ରେଜେଣ୍ଟ କରୁଛି ବୋଲି। ଆଉ ସେକେଣ୍ଡ ହେଲା ସ୍ପେସିସ୍ ନେମ୍, ଯାହାକୁ ଆମେ ଜାତି ବୋଲି କହୁଥିଲେ, ମୁଁ ତମକୁ ପଢ଼େଇଥିଲା ନାହିଁ, କୋହଲି ପିସିଓ ଫର୍ ଗାର୍ଲସ୍ ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ, ଗୁଡ୍ ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ ବି ହେଇପାରେ, କିଛି ଅସୁବିଧା ନାହିଁ। ତ ସେ କଥାଟା ପଢ଼େଇଥିଲି ଯେ ସ୍ପେସିସ୍ ସ୍ପେସିସ୍ ଗୁଡ଼ା ମିଶିକି କ'ଣ ତିଆରି କରୁଥିଲେ, ଜିନସ୍। ତ ସେ କହିଲା ଯେ ଯେତେବେଳେ ଆମେ ଗୋଟେ ଜୀବକୁ ନାଁ ଦେବା, ସେ ନାଁରେ ଦୁଇଟା ୱାର୍ଡ ଥିବ, ପ୍ରଥମ ୱାର୍ଡଟା କାହାକୁ ଦେଖାଉଥିବ, ତା ଜିନସ୍ର ନାଁକୁ ବୁଝାଉଥିବ, ସେକେଣ୍ଡଟା ତାର ସ୍ପେସିସ୍ର ନାଁକୁ ବୁଝାଉଥିବ, ଠିକ ଅଛି। ତାପରେ ନେକ୍ସଟ, ବୋଥ୍ ଦ ୱାର୍ଡସ୍ ଆର୍ ଡିରାଇଭ୍ଡ ଫ୍ରମ୍ ଲାଟିନ୍ ଲାଙ୍ଗୁଏଜ୍, ଯେତେବେଳେ ଆମେ ଦେଖିବା ଏ ନାଁ ଗୁଡ଼ା କ'ଣ ହେଇଥିବା ଦରକାର, ଲାଟିନ୍ ଲାଙ୍ଗୁଏଜ୍ରୁ ଆସିଥିବା ଦରକାର। ତମେ କହିବ ସାର୍ ଲାଟିନ୍ ମାନେ ରୋମ୍ ଯେଉଁ ଥିଲା, ଇଟାଲୀ ରୋମ୍, ବୁଝିହେଉଛି କଥାଟା, ସେ ସବୁବେଳେ ସମସ୍ତେ ଏଇଆ ଭାବନ୍ତି ଯେ ପାଠ ସେଇଠୁ ଆରମ୍ଭ ହେଇଥିଲା ବୋଲି, ହାଲାକି ସେ କଥାଟା ସତ ନୁହେଁ, କିନ୍ତୁ ସମସ୍ତେ ଭାବନ୍ତି ଯେ ସେଇଠୁ ପାଠ ଆରମ୍ଭ ହେଇଥିଲା। ସେଥିପାଇଁ କ'ଣ କୁହାଯାଏ, ତ
तो जिते सारा जीव हो सेटा इंडिया रे मिलुना काहे कि ओडिसा रे मिलुना काहे कि आम घर के मिलुना काहे कि तार लैटिन लैंग्वेज कौन अच्छी आमको खोजा पड़ो आई अनुसार कौन करा पड़ो ना देवा पड़ो आम जब कहिया ता ना देदे सेमती जमारू भी हो पार ना ठीक अच्छे तापर नेक्स्ट थर्ड रूल आमको कौन कहला थर्ड रूल कहला द फर्स्ट लेटर ऑफ द जेनेरिक नेम मस्ट मान जिनस रो ना थी मस्ट बी रिटेन इन कैपिटल जदि आम देखा जिते ना लिखा जीव मानक ना लिखा तर प्रथम अक्षर जो लिखा से बड़ लिखा जमी आम भी लिखती जदि सत्यजित नायक लिखुंट सब फास्ट अक्षर कौन हुए बड़ हुए सब छोट अक्षर लिखती पुणी आम टाइटल लिखला बेले नायक धर एन ए वाई के बड़ एन लिखे किमी नुहे कौन हम जिते ना लिखा भी दुटा वार्ड थी फास्ट वार्ड टाक आम कौन कह जिनस नेम सेकेंड वार्ड टाक आम कौन कह स्पेसीस नेम कि केवल जिनस फास्ट लेटर हि बड़ हम बाकी सब लेटर गुडा कौन हे छोट हे से कथा से कही कौन देख द फर्स्ट लेटर ऑफ द जेनेरिक नेम मस्ट बी रिटन इन कैपिटल जिते लिखा फर्स्ट लेटर टाक बड़ लिखा इन कैपिटल फॉलोड बाय ऑल स्मॉल लेटर तापर जिते सारा लेटर आसवे सब गुड़ा कौन हम स्मॉल लेटर रे आसवे जदि तुम मैंने बुझ न पार्च ए विषय में तुमको आउरी भी थरे कह जमा व्यस्त हबार ना एग्जांपल दे कि ए विषय पूरा आराम से कह ठीक अच्छे तो सी कहला जो आम दुटा ना था गोटे स्पेसीस ना था गोटे जिनस ना था जिते ना लिखा प्रथम तो जिनस ना रही है जिनस ना फर्स्ट लेटर टा बड़ हम तापर सब लेटर गुडा छोट हे तेरे स्पेसीस भी लिखला बेले अक्षर जो लिखा से गुडा सब गुडा छोट लेटर रे आसवे ठीक अच्छे मैंने छोट लेटर मैंने पूरा कुई चुई चुई कर ना आम कैपिटल लेटर और स्मॉल लेटर से स्मॉल लेटर ही हमें लिखा तापर चार नंबर रूल द नेम मस्ट बी प्रिंटेड इन इटालिक्स जिते लिखा प्रिंट करवा से नर्माल अक्षर में आम लिखानी जमी ए अक्षर मुझे तुमको लिखी नर्माल एभलिया लिखा जाए कौन लिखा इटालिक्स इटालिक्स मैंने बुझीप तो बैंड है लिखा मानते जदि तुम तो अक्षर अष्टवक्र भाई आई थ मोर भी अष्टवक्र भाया आमको बैंड करके लिखा पड़ा ठीक अच्छे जो हाथ में नर्माल लिखा तो मो द्वारा संभव नुहे ठीक अच्छे से कथा से कहे द नेम मस्ट बी प्रिंटेड इन इटालिक्स जिते लिखा ना गुड़ाक आमको कौती प्रिंट करा पड़ो इटालिक्स प्रिंट करा पड़ो ड्यूरींग हैंड रिटर्न इट मस्ट बी अंडरलाइन सेपरेटली जदि आम हाथ में लिखुं हाथ में तो समस्त इटालिक्स लिखिपारे नहीं जिते हाथ में लिखे जितने आम कौन करवा जीवर नाँटा जो लिखा दुटा वार्ड थी मुझे जमी तुमको लिखी देखे सत्यजित नायक मुझे लिखी थी सत्य को अलग आ नायक को अलग एमती आम कौन करा पड़ो अंडरलाइन करा पड़ो हालांकि एटा मोर साइंटिफिक नेम नुहे मुझे एग्जांपल दे कि आउरी थरे तुमको भलसे बुझेबी है सब लास्ट रम गोटे रूल आसला जो रूल टाक मोस्ट अफ द समय मानती ठीक अच्छे बहुत सारा लोक कहीं भी ना जी रूल को मानते से कौन हुए बहुत समय रूल टा सब कहीपर लेस मानुवा रूल हूँ क्या पांच नंबर रूल द नेम ऑफ द साइंटिस्ट रिटेन इन एब्रिविएटेड और शॉर्ट फॉर्म जितेबाला कौन जीवर आम गोटे ना दे जो साइंटिस्ट से ना दे लास्ट को ना लिखा पड़े जमी धर लिनियस आमको लिनडट लिखा पड़े एल आई एल एन मैंने एमती लिखले मनीषर ना मुझे जो तुमको बहुत सारा साइंटिफिक नेम कह से मनीषर भी साइंटिफिक नेम कह होमोसापियंस होमोसापियंस किए देते ना से कैरोलस लिनियस होमोसापियंस लिखि सारापर तो साइड में मतलब लिन डट लिखा पड़े कितु मोस्ट ऑफ द समय आम ए रूल गुडा मानती किंतु बाकी जो चारिटा रूल रहिला ए रूल भितर जदि आम कौन गोटे रूल को भी न फॉलो कले आम साइंटिफिक नेम बोलीपर से नेम लिखला बेले आम कौन हो भूल हो तो ये सब रूल आम या माने आम नुहे तैयारी मानते आमको स्ट्रिक्टली ए रूल सब कौन करा पड़े फॉलो करने को पड़े ठीक अच्छे तो आशा करछि समस्ते ए पांचटा के पॉइंट आराम से बुझिपार्थिव तो फर्स्ट रूल आमको कौन कहला आम जो ना दबा तेरे दुटा वार्ड रही फर्स्ट वार्ड टा जिनस को बुझाऊला बेले सेकेंड वार्ड टा स्पेसीस को बुझेब थर्ड कहला सेकेंड रूल टा आमको कौन कहला आम जो ना दबा से ना टा मस्ट बी लैटिन रे हेतिबा दरकार ठीक अच्छे लैटिन लैंग्वेज रे आसीदा दरकार सेकेंड सेकेंड गला थर्ड रे आमको कहला जे आम जिते लिखा जेनेरिक नेम रो फर्स्ट अक्षर टा बड़ हम तापर सब अक्षर टा कौन हे सान हे तापर चार नंबर कहला जिते आम लिखुं इटालिक्स आमको लिखा पड़ो मान बंका बंका कर लिखा पड़ो आदि आम हाथ में लिखुं मैंने प्रिंट करवादी इटालिक्स कंप्यूटर अप्सन थी इटालिक्स प्रिंट करें हाथ में लिखुं आमको कौन करने को पड़ो ना ताहले आमको सेपरेटली से अंडरलाइन करने को पड़ो सॉरी पिलामान टे रु मझे मझे कौन हो ना असुविधा हो जा ठीक अच्छे तो साइंटिस्ट ना को आमको कौन करा पड़ो ना शॉर्ट फॉर्म रे लिखा पड़ो से गायत्री कहते ये सार सब बुझीगलु किसी असुविधा ना मझे टे साउंड कटि जा कटो मत कह सार साउंड कटिगला बोली पॉइंट आम बुझीपाल
ଆପଣ ଆମକୁ ଆଉ ଥରେ କୁହନ୍ତୁ। ମୁଁ ବେଶୀ ତ କିଛି କହିନାହିଁ, ପାଞ୍ଚଟା ପଏଣ୍ଟ ତମେ ଆରାମସେ ବୁଝିପାରିଥିବ, ବୁଝିବାରେ ତମକୁ କୌଣସି ପ୍ରକାରର ଅସୁବିଧା ହେଇନଥିବ ବୋଲି ମୁଁ ଭାବୁଛି, ଠିକ୍ ଅଛି। ତ ସୁଭାଷ ପଣ୍ଡା କହୁଛନ୍ତି ଗ୍ରେଟ୍, ମାନେ ସେ ବହୁତ ଖୁସି ହେଇଗଲେ, ଆରାମସେ ବୁଝିପାରିଲେ, ସେଥିପାଇଁ ସେ ଗ୍ରେଟ୍ କହୁଛନ୍ତି, ଠିକ୍ ଅଛି। ଚାଲ ଆରାମସେ ଆମେ ବୁଝିଗଲେ, ଗୋଟେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ ଦେଖିବା। ଉପର ଦୁଇ ଧାଡ଼ି ଦେଖ ନାହିଁ, ଲାଷ୍ଟ ଧାଡ଼ିକି ଦେଖ। କ'ଣ ଦ ସାଇଣ୍ଟିଫିକ୍ ନେମ୍ ଅଫ୍ ଟାଇଗର ଇଜ୍ ପାନ୍ଥେରା ଟାଇଗ୍ରିସ୍। ପାନ୍ଥେରା ଟାଇଗ୍ରିସ୍ ଯେତେବେଳେ ଲେଖା ହେଇଛି, ଯଦି ଅଣ୍ଡରଲାଇନ୍ କରାହେଇଛି ଯେଉଁ, ସେ ଅଣ୍ଡରଲାଇନ୍ଟା ହେବନି, ବାକି ସବୁ ଠିକ୍ ଅଛି, କେବଳ ସେ ଅଣ୍ଡରଲାଇନିଂଟା ହେବନି, ଠିକ୍ ଅଛି। ମୁଁ ଆଉ ଖୋଜିକି ତ ପାଇଲିନି, ସେଥିପାଇଁ ଏମିତି ନେଇ ଆସିଛି। ବାକି ଯେତେବେଳେ ତମକୁ ଅଲଗା ସବୁ ଦେଖେଇବି, ଦେଖ କେଉଁଠି ବି ଅଣ୍ଡରଲାଇନ୍ ହେଇନାହିଁ। ତ ଯଦି ଆମେ ଇଟାଲୀ ଦେଖ, ଅଲରେଡି ଆମକୁ କ'ଣ ଲେଖା ହେଇଛି, ମାନେ ଇଟାଲିକ୍ସରେ ଲେଖା ହେଇଛି। ରୁହ ପିଲାମାନେ, କ'ଣ କରିବି, ନେଟ୍ ମଝିରେ ମଝିରେ ଗାଏବ ହେଇଯାଉଛି, ଯାହାଫଳରେ ମୋ ସାଉଣ୍ଡ ବି ଗାଏବ ହେଇଯାଉଥିବ। ମୁଁ ଆଉ କ'ଣ କରିପାରିବି, ମୁଁ ବହୁତ ହତକ ତ ଟ୍ରାଏ କରୁଛି ଯେ ସବୁକୁ ଠିକ୍ଠାକ୍ କରିକି ପଢ଼େଇବା ପାଇଁ, କିନ୍ତୁ କ'ଣ ଆଉ କରିପାରିବି। ଦେଖ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ଯଦି ସାଇଣ୍ଟିଫିକ୍ ନେମ୍ ଅଫ୍ ଟାଇଗର ଦେଖିବା, ତାହେଲେ ତାର କ'ଣ ଆସିବ, ପାନ୍ଥେରା ଟାଇଗ୍ରିସ୍। ତମେ ଆରାମସେ ବୁଝିପାରୁଛ ଯେ ଏଠି ଦୁଇଟା ନାଁ ଅଛି, ପାନ୍ଥେରା ଅଲଗା ଆଉ ଟାଇଗ୍ରିସ୍ ଅଲଗା, ଠିକ୍ ଅଛି। ପାନ୍ଥେରା ଗୋଟେ ଜିନସ୍ ନେମ୍, ଆଉ ଟାଇଗ୍ରିସ୍ ହେଉଛି ତାର ବାଘର ସ୍ପେସିସ୍ ନେମ୍। ସୁଭାଷ ପଣ୍ଡା କହୁଛନ୍ତି ସାର୍ ସାଉଣ୍ଡ କଟୁଛି, ନା ଏବେ ସାଉଣ୍ଡ ଠିକ୍ ହେଇଯିବ, ମଝିରେ ଟିକେ ନେଟ୍ ଦେବତା ମଝିରେ ମଝିରେ ପଳେଇ ଯାଉଛନ୍ତି, ତାଙ୍କ ଘରୁ ଟିକେ ବୁଲିବାକୁ ପଳାଉଛନ୍ତି। ମୁଁ ଆଉ କ'ଣ କରିପାରିବି, ମୁଁ ଯେତେ ଚେଷ୍ଟା କଲାବେଳକୁ ବି ତାଙ୍କୁ ଧରିକି ରଖିପାରୁ ନାହିଁ। ତ ଦେଖ ଟାଇଗରର ଯେଉଁ ସାଇଣ୍ଟିଫିକ୍ ନାମ ଦେଖିବା, ତ ଆମେ କ'ଣ କହୁଥିଲେ, ପ୍ରତ୍ୟେକ ସାଇଣ୍ଟିଫିକ୍ ନେମ୍ ଯେତେବେଳେ ଦେବା, ଆମକୁ ଦୁଇଟା ୱାର୍ଡ ଦରକାର ଥିଲା। ତ ଏଠି ବି ଦୁଇଟା ୱାର୍ଡ ଅଛି, ଗୋଟେ ପାନ୍ଥେରା ଆଉ ଗୋଟେ ଟାଇଗ୍ରିସ୍। ପାନ୍ଥେରାଟା କାହାକୁ ରିପ୍ରେଜେଣ୍ଟ କରୁଛି, ଜିନସ୍ ନେମ୍କୁ, ଆଉ ଟାଇଗ୍ରିସ୍ କାହାକୁ ରିପ୍ରେଜେଣ୍ଟ କରୁଛି, ସ୍ପେସିସ୍ ନେମ୍କୁ। ତ ଆଶା କରୁଛି ଫାର୍ଷ୍ଟ ପଏଣ୍ଟଟା ତମେ ଆରାମସେ ବୁଝିପାରିଥିବ ବୋଲି। ତାପରେ ସେକେଣ୍ଡ ଯେଉଁ କହିଲା ଯେ ପାନ୍ଥେରା ଆଉ ଟାଇଗ୍ରିସ୍, ଦେଖ ଟାଇଗ୍ରିସ୍ ଆମେ ଏମିତି ଟାଇଗର କୁହନ୍ତି ଯେଉଁଟା ତାର ଇଂଲିଶ ଲାଙ୍ଗୁଏଜ, କିନ୍ତୁ ଲାଟିନ୍ ଲାଙ୍ଗୁଏଜରେ ଦେଖିଲେ ଟାଇଗରର ଲାଟିନ୍ ଲାଙ୍ଗୁଏଜ୍ ହେଉଛି ଟାଇଗ୍ରିସ୍, ସେଥିପାଇଁ ଆମେ କ'ଣ ବୋଲି ପଢ଼ୁଛନ୍ତି, ଟାଇଗ୍ରିସ୍। ତ ପାନ୍ଥେରା ଆଉ ଟାଇଗ୍ରିସ୍ ଏ ଯେଉଁ ଦୁଇଟାଙ୍କ ୱାର୍ଡ କେଉଁଠୁ ଆସିଛି, ଲାଟିନ୍ ଲାଙ୍ଗୁଏଜରେ ବି ଆସିଛି, ସେଥିପାଇଁ ଇଏ ଆମର କ'ଣ କଲା, ସେକେଣ୍ଡ ରୁଲ୍କୁ ବି ଫଲୋ କଲା। ଥାର୍ଡ ରୁଲ୍ରେ ଆମେ କ'ଣ ଦେଖୁଥିଲେ, ଯେଉଁ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଲେଟରଟା ହେବ ବଡ଼ ହେବ, ତାପରେ ସବୁଗୁଡ଼ା ସ୍ମଲ୍ ଲେଟରରେ ହେବେ। ତ ତମେ ଆରାମସେ ଦେଖିପାରୁଛ ଯେ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଯେଉଁ ଆମର ଲେଟର ଅଛି ସେଇଟା ବଡ଼ ଅଛି, ତାପରେ ସବୁଗୁଡ଼ା ଆରାମସେ ଆମେ କ'ଣ ଲେଖିଛନ୍ତି, ସ୍ମଲ୍ ଲେଟର ଲେଖିଛନ୍ତି, ଏଥିରେ ବି ତମକୁ ବୁଝିବାରେ କୌଣସି ପ୍ରକାରର ଅସୁବିଧା ହେବନି। ଆଉ ଫୋର୍ଥ ଯେତେବେଳେ ଆମେ ପଢ଼ୁଥିଲେ, ଫୋର୍ଥରେ ଆମେ କ'ଣ ପଢ଼ିଥିଲେ, ନା ଫୋର୍ଥରେ ଆମେ ଏଇଆ ପଢ଼ିଥିଲେ, ଦୁଇଟାଙ୍କ ୱାର୍ଡକୁ ଅଲଗା ଅଲଗା ଲେଖିବାର ଅଛି, ଆଉ ସେଗୁଡ଼ା ମଷ୍ଟ ବି ଇନ୍ ଇଟାଲିକ୍ସ। ଇଟାଲିକ୍ସ ମାନେ ବୁଝିପାରୁଛ ତ, ଦେଖ ଉପର ଧାଡ଼ିଗଡ଼ା, ମୁଁ ଏଇଟା ଦେଖେଇବା ପାଇଁ ଉପର ଧାଡ଼ି ଆଣିଛି, ଉପର ଧାଡ଼ିଗଡ଼ା ତମକୁ ସିଧା ସିଧା ଲେଖା ହେଇଛି, କିନ୍ତୁ ଏଠି ଯଦି ତମେ ଦେଖିପାର, ପିକୁ ଟିକେ ତେଢ଼ା କରିକି ଲେଖା ହେଇଛି, ଏକୁ ଟିକେ ତେଢ଼ା କରିକି ଲେଖା ହେଇଛି, ସବୁକୁ ଟିକେ ଟିକେ ବଙ୍କା ବଙ୍କା କରିକି ଲେଖିବାକୁ ଚେଷ୍ଟା କରାଯାଇଛି, ବା ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଟିକେ ଟିକେ ବଙ୍କା କରିକି ଲେଖାଯାଇଛି। ତ ଅକ୍ଷରଟାକୁ ଏମିତି ବଙ୍କା କରିକି ଲେଖିବାକୁ ଇଟାଲିକ୍ସ ବୋଲି କୁହାଯାଏ। ତମେ କହ ସାର୍ ତାହେଲେ ତ ଆମେ ଜନ୍ମରୁ ଇଟାଲିକ୍ସ ଶିଖିଛୁ, କାରଣ ଆମର ଅକ୍ଷର ମୂଳରୁ ତ ବଙ୍କା। ନା ନା ପିଲାମାନେ ସେମିତି ନୁହେଁ, ଏହାର ଗୋଟେ ଫର୍ମାଟ୍ ଅଛି, ଏମିତି ଆମକୁ ଲେଖିବାକୁ ପଡ଼େ। ଆଉ ଯଦି ସେ କହିଲା ଯଦି ଆମେ ଇଟାଲିକ୍ସ ଲେଖିପାରୁନାହାନ୍ତି, ବା କମ୍ପ୍ୟୁଟରରେ ତ ପ୍ରିଣ୍ଟ ହେଲେ ଇଟାଲିକ୍ସ ହେଇଯିବ, କିନ୍ତୁ ଆମେ ହାତରେ ଲେଖିଲେ ତ ଇଟାଲିକ୍ସ ଲେଖିପାରିବାନି, ସେଥିପାଇଁ ଆମେ କ'ଣ କରିବା, ସିମ୍ପଲି ଆମ ଅକ୍ଷର ଅନୁସାରେ ଆମେ ଲେଖିଦେବା, ପାନ୍ଥେରା ଟାଇଗ୍ରିସ୍ ଲେଖିବା, ଦୁଇଟାକୁ ଅଲଗା ଅଲଗା ଲେଖିବା, ଆଉ ସେମାନଙ୍କୁ ସେପାରେଟ୍ ଅଣ୍ଡରଲାଇନ୍ କରିବା, ଗୋଟିଏ ଗୋଟିଏ ଗାର ପକେଇବା। ବାରମ୍ବାର କହୁଛି ଗୋଟେ ଗୋଟେ ଗାର ଦେବ, ଏମିତି ମନ ଇଚ୍ଛା ନୁହେଁ ତିନି ଚାରିଟା ଧରିକି ଏମିତି ଗାରେଇ ଦେଲେ, ନା ସେମିତି ନୁହେଁ, ସିଙ୍ଗିଲ୍ ଲାଇନ୍ ଦେବାକୁ ପଡ଼ିବ, ଆଉ ଅଲଗା ଅଲଗା, ପାନ୍ଥେରା ତଳେ ଗୋଟେ ଗାର, ଟାଇଗ୍ରିସ୍ ତଳେ ଗୋଟେ ଗାର। ତ ଆଶା କରୁଛି ସମସ୍ତେ ଏ କଥାଟା ଆରାମସେ ବୁଝିପାରୁଥିବ, ୱିଥ୍ ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍ସ ତମକୁ ବୁଝିବାରେ କୌଣସି ପ୍ରକାରର ଅସୁବିଧା ହେଇନଥିବ ବୋଲି ମୁଁ ଆଶା କରୁଛି, ଠିକ୍ ଅଛି। ତେବେ ଚାଲ ଆହୁରି ବି ବହୁତ ସାରା ଜୀବମାନଙ୍କର ସାଇଣ୍ଟିଫିକ୍ ନାଁ ତମମାନଙ୍କ ପାଇଁ ନେଇ ଆସିଛି, ବହୁତ କମନ୍ ଜୀବମାନଙ୍କର, ତମେ ସେ ବିଷୟରେ ପଢ଼ିବାକୁ ଚେଷ୍ଟା କର। ଯେମିତିକି କାଟଲା ମାନେ ଯେଉଁ ଆମର କି ମାଛ, ଗୋଟେ ରୋହୁ ଆଉ ଗୋଟେ ଭାକୁର ମାଛ, ଭାକୁର ମାଛରେ ଇଂଲିଶକୁ କାଟଲା କୁହନ୍ତି, ତାର ସାଇଣ୍ଟିଫିକ୍ ନାଁ ହେଉଛି କାଟଲା କାଟଲା। ଦେଖ ଏଠି ଇଟାଲିକ୍ସରେ ଲେଖା ହେଇଛି, ସେଥିପାଇଁ କ'ଣ କରାହେଇନି, ଅଣ୍ଡରଲାଇନ୍ କରାଯାଇନି, ଆଉ ଜିନସର ନାଁକୁ ବଡ଼ ଅକ୍ଷରରେ ଲେଖାଯାଇଛି, ତାପରେ ସବୁ ଛୋଟ ଅକ୍ଷରରେ ଅଛନ୍ତି। ଫ୍ରଗ୍ର ରାନା ଟାଇଗ୍ରିନା, ଆଉ ଗ୍ରୀନ୍ ଟି ଫଗ୍ ତାର ବି ଦେଇଛି। ଇଣ୍ଡିଆନ୍ ଟୋଡ୍, ଦେଖ ଫ୍ରଗ୍ ଆଉ ଟୋଡ୍ ଭିତରେ ଡିଫରେନ୍ସ କ'ଣ ମୁଁ ତମକୁ କହିଦେଉଛି, ଫ୍ରଗ୍ ମାନେ ଯେଉଁଗୁଡ଼ା ପାଣିରେ ରୁହନ୍ତି, ପାଣି ବେଙ୍ଗକୁ ବା ବାମୁଣିଆ ବେଙ୍ଗ ଆମେ ଯେଉଁ କୁହନ୍ତି ସେଇଟା ହେଉଛନ୍ତି ଫ୍ରଗ୍, ଆଉ ଆମ ଘରେ ରହୁଥିବା ବେଙ୍ଗଗଟାକୁ ତାକୁ ଟୋଡ୍ ବୋଲି କୁହାଯାଏ, ତାକୁ ଫ୍ରଗ୍ ବୋଲି କୁହାଯାଏନି। ତ ଆଶା କରୁଛି ଏ ଯେଉଁ ବେସିକ୍ ଡିଫରେନ୍ସକୁ ତମେ ମନେ ରଖିବାକୁ ଚେଷ୍ଟା କରିବ, ଫ୍ରଗ୍ କିଏ ଆଉ ଟୋଡ୍ କିଏ। କିନ୍ତୁ ଆମେ ତ ଛୋଟବେଳେ ଶିଖିଥିଲେ ନା ଯେ ତାକୁ ସାର୍ ଇଟାଲିକ୍ସ ୱିଥ୍ ଅଣ୍ଡରଲାଇନ୍ କରିହେବ, ନା ନା ଇଟାଲିକ୍ସ ୱିଥ୍ ଅଣ୍ଡରଲାଇନ୍ କରାଯାଇନି, ସେଟା ତମକୁ କେବଳ ବୁଝାଇବା ପାଇଁ ସେମିତି କରାଯାଇଥିଲା। ଇଟାଲିକ୍ସ ଲେଖିଲା ପରେ ଅଣ୍ଡରଲାଇନ୍ର କିଛି ମିନିଂ ହିଁ ରହିବ ନାହିଁ,
ठीक अच्छे आदि आम अंडरलाइन करटालिक्स लिखा कि आवश्यकता ना हाँ जब आम इटालिक्स लिखि पार्टी अंडरलाइन टोटाल भी करवा कथा नुहे या भितर कौन जदि गोटे रूल को आम भूल करदे निहाती कौन हम ना आमर से कथा भूल हो तो आशा कर समस्ते ए कथाटा को आराम से बुझीपार बुझे तुमको कौन कथा असुविधा हम ना बहुत सारा जीव मान साइंटिफिक ना तुमको दिखाई जमीक काउर बस इंडिकस क्याट्र फेलिस क्याटस मेन लो होमोसाफिएन्स एलिफेंट एलिफस मैक्सिमस इंडिकस बाघर टाइगर पांथेरा टाइग्रीस लायन सिंगर पांथेरा लियो एमती बहुत सारा जीव मान दि जाए तुम्हें से विषय में देखिपार पढ़ीपार ब्रांडेड क्रेट मान चितिसाप बुंगारस फेसिएटस ए विषय क्रो कर्भस प्ले मान जो कुआ कथ कौन कर्भस प्लेडेन्स पिकक पाबो क्रिस्टाटस तो एमती बहुत सारा जीवन ना दिखाई तुम्हें ए विषय में देखिपार आराम से देखिक ए विषय में बुझा चेषा कर पढ़ी पार आ सब बड़ कथा तुम्हें ए विषय सार आम को टे इटालिक रईटिंग शिखा आरे इटालिक रईटिंग शिखे हेनी मुझे भी शिखिना एक्चुअली से कंप्यूटर में करे आम करना हाथ में आम एत प्रिसाइजली सबको सेम एंगेल बेंड करना ठीक अच्छे तो से कौन कराई तुम्हें जमी लिखु सेमती लिख बास तले केवल कौन करदेव ना अंडरलाइन करदेव तो आशा कर समस्त कथ बुझिपार तो बहुत सारा पिला कहे सार केवल आम को विषय शुणले आनीम मान विषय शुणले प्लांट्स मान विषय भी किसी कहीदे था आम जानी था देख कि प्लांट्स मान विषय अच्छे राइस राइस साइंटिफिक ना कौन ओराजा साटाइवा ह्विट ट्रिटिकम एस्टिभम मेज जिया मेज पोटाटो सोलेनम ट्यूबरसम तो यह विषय सार सब मन रखा पड़ो कि देख जदि तुम सब मन रख लतेबले भी कौन सी भी बही पढ़ला बेले तुमको साइंटिफिक ना आसीगला तुमको बुझा को असुविधा हम ना जमी पोटाटो बदल में कौन सी जगह जदि कौन लिखाई सोलेनम ट्यूबरसम कथा लिखा जाए तुम्हें आउ कन्फ्यूज हम ना जे एटी पोटाटो कथा कही किंतु जदि तुम्हें साइंटिफिक नेम गुडा भूली जाइ देख पे तुमको कौन कही दुनिया में 17 to 18 lakh जीव अच्छा आउ समस्त साइंटिफिक नेम अच्छे तुमको कौन समस्त साइंटिफिक नेम मन रखा कहा जाए केवल से जो गुड़ा आम डे टू डे लाइफ रे बहुत यूज हुए बा जो जीव मान कथा डे टू डे लाइफ रे देखते जानते से ही जीव मान ना तुमको दिखाई तुम टे चेषा कर सब विषय मन रखा मुझे बही लिखिक कट आनी मुझे निजे लिखि था आहरी अधिका लिखिदे था ठीक अच्छे किंतु कथा हूँ जेहेतु मो पाखे टाइम अभाव था मुझे सब कथ लिखिपारे जदि तुम चाह परवर्त अवस्था गोटे कपी में पूरा बहुत सारा साइंटिफिक ऑर्गेनिजम्स मानक बहुत सारा ऑर्गेनिजम रो साइंटिफिक ना लिखी तुमको धरईदे पारे कि सब को मन रखा सब साइंटिफिक जीव मान ना मन रखा कि आवश्यकता ना आउ जी भी दरकार आम जो एनिमल किंगडम पढ़ा प्लांट किंगडम पढ़ा से बहुत सारा जीव मान साइंटिफिक नेम आसीज से आम मन रखिपर सम साइंटिफिक नेम 9th हाँ सुभाष पंडा कहते जमी मनीषर साइंटिफिक नेम किए पचार दबा आमको आम बायोलोजी पढ़ुंट आम से जानी ना होमोसाफिएन्स साफिएन्स आम पाठ पढ़वर आउ वैल्यू ही कौन रहा ठीक अच्छे तो आशा कर पाने तुम्हें ये जो बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन सॉरी बायनोमियल नोमेनक्लेचर था से विषय तुम आराम से बुझिपार जमी बानाना देख कौन दे मूसा पाराडाइसिका एम तुम मन रखिपार टिक्रे टेक्टोना ग्रांडिस एम मन रखिपार तो कैबेज रही ब्रासिया ओलेरेसिया तो मन रखिपार पी रे पाइसम साटाइबम ए विषय भी तुम सब पढ़ आराम से देख तुमको पीडीएफ प्रोवाइड करदेवि आउ तुम्हें मैंने आमको कौन कर पार जॉइन कर पार जॉइन करके आम टेलीग्राम ग्रुप जॉइन करके पीडीएफ सब पाई पार ये सर इंपोर्टेंट अड़ा टिके कहीदेवे जैक भी देखिए बर्तमान सब गुड़ा इंपोर्टेंट अच्छे आउ जो अड़ा बहुत सारा जीव तो अच्छा जो मान विषय दि भी जाए ना तो किसी लेखिबार भाबार किसी कथ ना जो आम एनिमल किंगडम पढ़ा से विषय में तुमको गोटा गोटा कर समस्त ना कही आम छोट आम आरंभ कर मनीष हाथी माकड़ समस्त साइंटिफिक ना पढ़ा से व्यस्त हबार किसी ना तो बास तुम एमती कम कर जस्ट 2-3 दिन थे 5 दिन थे रिभाइज करने को चेस्ट कर मन रहा भल कथ आदि मन रहा आहरी भल कथ ठीक अच्छे तेज चलो ये तुम मानी आ कैरोलस लिनस मरीगले तो टे रु पा मैंने हाँ क्यारो ओके सर तो तुम मैंने पाने कही पार जो कैरोलस लिनस तो मरीगले तो वर्तमान ए सब कथ बुझुची किए तो तुम मन रख तुमको कहीदे ये कतरा कथ लिखाई आईसीबीएन इंटरनेशनल कोड फॉर
बायोलॉजिकल नोमेनक्लेचर तो लिखा ही बॉटनिकल नोमेनक्लेचर बा बायोलॉजिकल बी फॉर बायोलॉजिकल भी हो पारे। नेट प्रॉब्लम होची सर हाँ मझे मझे हो जाऊँच वर्तमान ठीक अच्छे किसी असुविधा ना ऋषिकेश पंडा तो वर्तमान सब ठीक अच्छे। देख किए अच्छी आमर गोटे संस्था अच्छी कौन कहे ICBN ठीक अच्छे भलसे ध्यान देखिए शुण कारण मुझे लिखी ना तो तुम्हें नोट जो कर तुमको लिखा पड़ो जे ये नोमेनक्लेचर दौर किए द ऑर्गेनाइजेशन हुई नेमिंग द ऑर्गेनिजम्स वर्तमान किए नेम कर साइंटिस्ट मैंने मिसिकी गोटे कमिटी तैयारी कर आम कौन कौन ICBN ICBN कौन इंटरनेशनल सर आप फ्री हेले आमको आउ साइंटिफिक नेम देबे प्लीज। हाँ हाँ सियोर समस्त विषय देख व्यस्त तो हुए जितेबाद आम पूरा पाठ पढ़ी सारा सेमती कम्प्लेन करने तुम मान पाखे किसी भी रिजन्स नाकी पाने जिते सारा पाठ पढ़े आम से बहुत अधिका पढ़ा रेस्ट एक्सटेड ए विषय में तुमको सब विषय जनइबी आम बहुत सारा कथ जाना पाठ सहित अलग कथा भी आम बहुत विषय में पढ़ा तो से व्यस्त होनी एमती के भावनी आम ये प्रिपेरेसन करमठू पिला अधिका प्रिपेयर करदे आम से पाठगढ़ जापरानी सेमती के भावनी। हाँ एमती हो पाए पाठ किसी आम पाखे छुट्टी जापे कि पूरा जो आम पढ़ा से सब कथ तुमको बुझेवा चेषा करी कहवाक चेष्ट करी तो से जमा भी मन दुख कर किसी कथ ना कि एमती भावनी सार आहरी भी पार्थन्ते कहले सेमिति जमारु भी नुहे आमको गोटे इंटीग्रेटेड कंपिटेटिव सोसाइटी तैयारी करार अच्छी जो आम भी बाहर पिला सहित कौन करपिट कर तो चलो मुझ कमिटर ना कहती कौन आई स्टैंड्स फॉर इंटरनेशनल सी फॉर कोड बी फॉर है कौन देख कोड लिखा है बी फॉर है बायोलॉजिकल एन फॉर है नोमेनक्लेचर जेहेतु जीव मान विषय कौन सर आप हाँ तो से कौन हो इंटरनेशनल कोड फॉर बायोलॉजिकल नोमेनक्लेचर तो बायोलॉजी दुटा पार्ट अच्छे जानते कौन गोटे बटानी आ गए जुलोजी से बटानिस्ट मिसी कौन कले से कहे आम गच मर ना देव से गोटे ऑर्गेनाइजेशन तैयारी कले जो ICBN अंडर आसे तार भी ना से ICBN ही रहा कहीं इंटरनेशनल कोड ऑफ बी स्टैंड्स फॉर बायोलॉजी भी हो पाए ना बटानी भी हो पाए ठीक अच्छे किंतु जितेबाला जुलोजी वाला मिसिक कौन तैयारी कले जुलोजिकल नोमेनक्लेचर से कौन ICZN जो कमिटर ना जब आम देखा तो कौन आसगला ICZN इंटरनेशनल कोड फॉर जुलोजिकल नोमेनक्लेचर तो ठीक सेमती आहरी भी आगे पाठ चलला भाईरस ना आसे जो कोरोना भाईरस किए देना ना ICBN इंटरनेशनल कोड फॉर भाइरोलोजिकल नोमेनक्लेचर सर आपड़ थे कहले आगे हेन और आगे एड बट कहले कहीं हाँ पचार सर आप कही आगे हेन ना आगे एन कहली कहीं कह से विषय में जमार भी व्यस्त होनी मुझे गलीन ना कौन मुझे अच्छी बहुत दिन पर्यंत तुमर मोर ए सफर एत जल्दी सरुना बाबा आम बहुत दिन पर्यंत सांग रहा आ सब कथ तुमको कह ICBN इंटरनेशनल कोड फॉर भाइरोलॉजिकल नोमेनक्लेचर माने भाइरस मानक नापाई दवापाई ICBN अच्छी ठीक सेमती बैक्टेरिया को दवापाई पुणी थे आम आउ गोटे संस्था अच्छी जहाँ को ICBN बोली कहते इंटरनेशनल कोड ऑफ बैक्टेरियोलॉजिकल नोमेनक्लेचर तो आशा करते तुम मैंने सर बायोलॉजिकल ना बायोलॉजिकल बायोलॉजिकल ना बायोलॉजिकल तो दीटा भितर डिफरेन्स कौन अच्छी मुझे बुझीपारे दीटा के तो सेम स्पेलिंग लिखी सत्य सुंदर सर बायोलॉजिकल ना बायोलॉजिकल ना कौन बायोलॉजिकल दीटा के तो सेम अच्छी सर आगे हेन प्रज्ञा परमिता बेहरा कहते जे से आगे हेन बोली कहते ठीक अच्छे से विषय मुझे आगे कह आज तो बहुत टाइम है से विषय कह आते डिस्कसन करवा बायोनोमिकल बायोनोमिकल नुहे से बायोलॉजिकल हम बायोनोमिकल केमी होगा बी फॉर बायोनोमिकल सॉरी बायोलॉजिकल हो पाए बायोलॉजी आसी बटानी बटानिकल हो पाए बैक्टेरिया ना अनुसार जो दौर बैक्टेरियोलॉजिकल हो पाए तो तीन टा आमपर ICBN तीन टा फुल फॉर्म हो पाए इंटरनेशनल कोड फॉर बायोलॉजी और बटानिक बायोलॉजिकल और बटानिकल और बैक्टेरियल नोमेनक्लेचर हो पाए ठीक सेमती ICZN इंटरनेशनल कोड फॉर जूलोजिकल नोमेनक्लेचर ICBN इंटरनेशनल कोड फॉर भाइरोलॉजिकल नोमेनक्लेचर आउ टे रही जाओ साउंड शुभन ICBN कोड फॉर बायोलॉजिकल नोमेनक्लेचर कोड फॉर बैक्टेरियल नोमेनक्लेचर एमिति आम तीन टा लिखिपर ICZN इंटरनेशनल कोड फॉर जूलोजिकल नोमेनक्लेचर ICBN इंटरनेशनल कोड फॉर भाइरोलॉजिकल नोमेनक्लेचर एमिति सब ना अच्छी तुम मैंने जो नोट्स कर ए विषय आराम से धीरे सुस्ते बसिक नोट्स कर तो बर्तमान मुझ तुम मान बुक्स भी प्रोभाइड कर देचे तुम ए बुक्स पढ़ी पार ना दबा कहीं निहती दरकार थिला से विषय भी पढ़ी पार आउ गोटे कथा तुमको खाली कहीदी जे बेले बेले किसी किसी जीव मानक तीन तीन टा ना थाए तीन टा कौन आम दीटा ना पढ़ुले से तीन टा थाए जमीक आम जब मनीष कथ कह मैं भेराइट मिलती ना होमो सापिएंस सापिएंस
एडी क्रो कथा कहो जी इंडिया रे कुआ बर्मा रो कुआ माने म्यांमार आ श्रीलंका रो कुआ तीनटा मानक भितरे स्लाइड टिके टिके डिफरेंस थाय माने वैरायटी जों अनुसार कोन करा जाय कर्वस प्लेंडे मिथुए तो फर्स्ट तो जीनस सेकंड तो स्पीसीज एटा समस्तंकर हुए किंतु जो थर्ड टा रहला ये का को रिप्रेजेंट करे वैरायटी को रिप्रेजेंट करे जेतेबेले कोन हुए कुआ तो सब समान किंतु सेमानक भितर जदी स्लाइटली किछि किछि डिफरेंस आसी गला आमे तको वैरायटी जोडी दियंदी आ सेतेबेले हमरो दीटा ना बदले तीनटा ना हे जाय तो जेहेतु एडी तीनटा वर्ड आसी जाउची एडी दीटा थिला बेले बाइनोमियल नोमेनक्लेचर कहउथले आ जेहेतु एडी तीनटा वर्ड अछि एगो ट्राइनोमियल नोमेनक्लेचर बोली कहा जाय आ ये जो ट्राइनोमियल नोमेनक्लेचर सेटा काहा को रिप्रेजेंट करबा को काहा को रिप्रेजेंट करे ना ट्राइनोमियल नोमेनक्लेचर हमरो ट्राइनोमेल नोमेनक्लेचर वैरायटी को जनरली बा विभिन्न गोटिए जीवर जदि वैरायटीज थाए ताले ताको दर्शेबा को आमे आमको एमिति करबा को पडु थाए साउंड प्रॉब्लम हैला सर तो देखो वर्तमान ठीक ठाक हो जाइए वर्तमान तो साउंड रिच प्रोब्लेम नजर साउंड रोब्लेम था कि साउंड रो तो किसी भी प्रोब्लेम साउंड ठीक थी तो मुझे यही कहे जो कौन गोटे जीवर वैरायटीज आसी जाए सामान्य किसी किसी वैरायटीज आसी जाए आम आउ बाइनोमियल नोमेनक्लेचर द्वारा देखे पारती ना दर्शाई आमको कौन दरकार पड़े ट्राइनोमियल नोमेनक्लेचर दरकार पड़े ठीक अच्छे तो से आम कौन तीन टा ना दिखाते वैरायटी आम तीन टा ना दे दिखाक आम ट्राइनोमियल नोमेनक्लेचर कहते ठीक अच्छे से देख सब गुड़ा क्रो कुआ ही अच्छा सब से समस्त साइंटिफिक नेम सेम अच्छी कर्वस प्लेंडेंस प्लेंडेंस बस वैरायटी जो है से वैरायटी अनुसार कौन है ना टिके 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 चेंज आस तो ए विषय भी तुम मन रख तो बहुत सारा जीव मानक आम दीटा ना द्वारा जानती जोटा को बाइनोमियल नोमेनक्लेचर कहते कि जीव मान वैरायटीज थाए से आमको ट्राइनोमियल नोमेनक्लेचर आने को पड़े एटा से आईसीबीएन रही कम ठीक अच्छे आशा करुच्ची आज क्लास तुम मन को बहुत भल लगी तुमने सब कथा बुझीपार तो बहुत सारा तुम बहर कटिंग भी नहीं आसी तुम ये देखिपार रूल्स भी लिखाई तुम पढ़ी बुझीपार एनसीआर रो कटिंग ये सर सब स्पेसिस स्पेसीस वैरायटीज थाए तो सब स्पेसीस और वैरायटी भितर किसी डिफरेन्स अच्छी से विषय भी आम पढ़ा हाँ सब स्पेसीस किसी किसी जगह कहींपर तो बर्तमान देखा कि सब जगह से यूज हुए तो वैरायटी बोली मन रख से बेटर जो एटा तुमको एनसीआईटी रो कटिंग आईसीबीएन आईसीजेडएन कथा लिखाई तुम पढ़ी पार मन रखी भी पार ठीक अच्छे जदि तुमको किसी प्रोब्लेम है मतलब जनाओ आज ब्रेन बुस्टर में तुम मानी मुझ क्वेश्चन नहीं आसी ह्वाट इज द ओल्डेस्ट नोन लांगुएज जितेबाड़े आम लांगुएज विषय पढ़ुंट माने मुझे कहली जो बहुत सारा ना आम दे जानी तो सबुठ पुराणा लांगुएज कौन मत तुम कह तुम मत कमेंट सेक्शन में लिखिक जनवा को भूल सबुठ पुराणा लांगुएज किए आवर्त अवस्था जितेबाड़े मुझ तुम मैं रविवार गोटे भिड आणी सेतबाला आम देखा जे एग आगे ना हेन आगे कारण तक एक्सप्लेन करने मत अधिका समय दरकार आ तुमको टी नलेज भी दरकार बुझापी तो से कथा तुम मन रखता कारण छोटी बेलू तो ए कथा आम माइंड में चली आसी हेन फास्ट ना एग फास्ट से विषय में मुझ तुमको निहाती जनवि से पर्यटन भिडियो को भल भाव देख नोट्स बनाओ आउ ईश्वर तुम मंगल करूँ यही कामना सहित मुझे भिडियो को शेष करुँ बहुत टाइम है खावाक जीवर भी अच्छे तेज चल आशा करम समस्ते भलि थी का 8:15 तुम मान सहित देखा पुणी तुम मानी मुझे नुआ कथ नहीं आसवि किसी शिखा कथ नहीं आसवि आम आराम से इफेक्टिवली पाठ पढ़ा और एमती पाठ पढ़ी पढ़ी आम सब कम बस जिते सारा पाठ अच्छे सब ठीक ठाक पढ़ा और शेष करदे से पर्यटन भल रुह खुश रुह भगवान पाखे मुझे कामना करुच्ची एति कही आज भिडियो को मुझे शेष कर भारत माता की जय।